कबूतर किसान को बर्गर देता है। किसान बर्गर खाकर खुश होता है। अब किसान मुर्गी के पास जाता है और मुर्गी का चिकन बनाकर खा जाता है। फिर किसान कबूतर से और बर्गर मांगता है। कबूतर डर के मारे एक ट्रक भर बर्गर ले आता है। किसान बहुत सारा बर्गर खाता, लेकिन किसान का पेट नहीं भरता है। फिर कबूतर एक संतरा का फल लाता है। किसान संतरा को खा जाता है और ठीक हो जाता है। कबूतर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।